Hello students, welcome again in RS tutorial, and in this video we are going to start further topic of respiration. In previous video we have discussed about respiration, about breathing, difference between respiration and breathing, aerobic respiration, anaerobic respiration. These were the following points which I have discussed in previous video. So in this video we are going to discuss about types of respiration. Respiration के कितने types हैं, जैसे पिछली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा कि respiration है क्या, ठीक है. Respiration में आपने बताया कि it is the breakdown of food or oxidation of food in which energy, water and carbon dioxide are released. Aerobic respiration, it will takes place in the presence of oxygen. Anaerobic respiration takes place in the absence of respiration oxygen. So further topics we are going to continue, that what is the mechanism of respiration. This topic is very important to all of you, because in this topic we will understand that how respiration takes place, how glucose is oxidized, and how oxygen, or you can say how energy is produced. Okay, so here are some important points which are related with the mechanism of respiration. So the first point is intake of oxygen from the environment. Okay, means ki jo respiration process hai, respiration breathing aapne padha, to breathing simply exchange of gases, aur wahi jo exchange of gases ho raha hai aage chal ke wo respiration means breakdown of food mein help karega. Okay, so हम लोगों ने first step में क्या पढ़ा कि intake of oxygen from the environment by the process of inhalation. Inhalation process के through हम oxygen को intake करेंगे. Next point is stepwise oxidation of food. This is important. अब देखिए stepwise oxidation of food का मतलब क्या है. Intake of oxygen from the environment, आपने oxygen लिया कहां से, environment से, एनवायरमेंट. ओके, आपके पास ग्लूकोज ऑलरेडी है, ये इससे मिक्स करेगा, ठीक है. आपने ऑक्सीजन लिया, ग्लूकोज के साथ क्या हुआ, ये ऑक्सीजन मिक्स हुआ. अब उसके बाद इसका स्टेप वाइज ऑक्सीडेशन होता है. ऑक्सीडेशन मींस दिस ग्लूकोज इज गोइंग फर्दर रिड्यूस. तो ये ग्लूकोज रिड्यूस कैसे होगा फर्दर, by the process of glycolysis. Glycolysis या glycolysis is the process in which breakdown of glucose takes place. देखिए आपको नहीं समझ में आया, glyco, glyco means glucose, lysis means breakdown, means glucose का क्या हुआ, breakdown हो गया. और जब ये glucose ब्रेकडाउन हुआ, मींस कि C6H12O6 का ब्रेकडाउन होगा, तो ये कन्वर्ट हो जाता है टू मॉलिक्यूल ऑफ पाइरवेट, पाइरवेट. पाइरवेट कहिए या पाइरविक एसिड भी आप कहीं कहीं पढ़ेंगे. तो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हुआ और किसमें कन्वर्ट हो गया, पाइरवेट, और यू कैन से पाइरविक एसिड. एंड व्हेन दिस ग्लूकोज इज ब्रेक डाउन बाय द प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ पाइरवेट आर फॉर्म्ड. आफ्टर दिस इट विल मूव इनटू माइटोकॉन्ड्रिया. उससे पहले एक प्रोसेस और जानिए कि ये प्रोसेस हो कहां रहा है, मींस ग्लाइकोलिसिस कहां पे हो रहा है. तो ग्लाइकोलिसिस अकर इन साइटोप्लाज्म. ओके, साइटोप्लाज्म में ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस हो रहा है, ये चीज एकदम दिमाग में रखिएगा. आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ पाइरवेट इट विल इंटर इनटू माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया वेयर क्रेब्स साइकिल विल फॉर्म अकर. क्रेब्स साइकिल,
and after the Krebs cycle, ATP energy is formed and it will take place in mitochondria. Okay, so stepwise oxidation of food का मतलब है कि glucose is oxidized, या glucose is further break down with the help of oxygen in the cytoplasm of cell and it will converted into two molecule of pyruvate or you can say pyruvic acid. After the conversion of pyruvate or pyruvic acid, this molecule will move into mitochondria, okay, and in mitochondria Krebs cycle will occur. After that formation of ATP takes place. Okay, अब इसको हम सेल के थ्रू समझते हैं. अगर उसके बाद में देखिए यहां लिखा है रिलीज ऑफ एनर्जी इज एटीपी, मींस कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एनर्जी रिलीज्ड हुआ एंड एलिमिनेशन ऑफ CO2. तो अब देखिए यहां पूरा अच्छे से मैं स्टेप वाइज आपको बना के बता रहा हूं. फर्स्ट स्टेप है, सपोज करिए ये सेल है, ये सेल हो गया, ठीक है. ये रीजन क्या है, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म, ओके. और यहां पे आप इमेजिन करिए ये आपका सेल ऑर्गेनल है, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, ओके. सो आफ्टर दिस ओके, सो इनटेक ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन है यहां पे, प्लस ग्लूकोज O6, ओके. एरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है, मतलब ह्यूमन बींग्स के सेल के अंदर हो रहा है, दैट्स व्हाई दिस इज नोन एज एरोबिक रेस्पिरेशन. तो ये प्रोसेस फर्स्ट हो गया, इनटेक ऑफ O2, ओके. आफ्टर दैट व्हेन ग्लूकोज मिक्स विथ ऑक्सीजन, इट विल ऑक्सीडाइज और यू कैन से फर्दर ब्रेक डाउन. ये जो ग्लूकोज है C6H12O6 प्लस O2, ठीक है. तो ये ग्लूकोज क्या होगा कि यहां पे ब्रेक डाउन होगा C3 मॉलिक्यूल में, और इसी को हम लोग बोलते हैं पायरविक एसिड और पायरवेट, ठीक है. इसको पायरविक एसिड कहा जाता है या पायरवेट, पायरवेट, ओके. सो आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ पायरवेट और पायरविक एसिड इन साइटोप्लाज्म, इट विल इंटर इनटू माइटोकॉन्ड्रिया. ये माइटोकॉन्ड्रिया में एंट्री करेगा और यहां पे प्रोसेस कौन सा होगा, क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल. और जबकि यहां पे क्या हो रहा है साइटोप्लाज्म में, यहां पे हो रहा है ये जो ब्रेकडाउन हुआ है, ये किस प्रोसेस से, ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस. तो ग्लाइकोलिसिस एंड क्रेब्स साइकिल आर द टू प्रोसेसेस व्हिच इन्वॉल्व इन द फॉर्मेशन ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. तो आफ्टर दैट व्हेन पायरवेट इंटर इनटू माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, ओके. और लास्ट पॉइंट वहां पे हमने लिखा है एलिमिनेशन ऑफ CO2, तो यहां पे CO2 भी रिलीज होगा, ओके. सो mitochondria will produce energy in the form of ATP. That's why mitochondria is known as powerhouse of the cell. ठीक है, कि ये glucose का breakdown हुआ, pyruvic acid बना, ठीक है. अब ये pyruvic acid oxygen के साथ, यहां oxygen नहीं लिखा, यहां oxygen के साथ मिलके फिर ये जो है energy का formation करेगा. तो I think ये आपको clear हुआ होगा कि mechanism of respiration में first step intake of oxygen from the environment. After that, breakdown of glucose takes place. Third point है release of energy and fourth point is elimination of O2. कि oxygen, intake of oxygen from the environment, cytoplasm में आया, glucose का breakdown होगा by the process of glycolysis and it is converted into pyruvate or pyruvic acid. When these pyruvic acid enters into mitochondria, then energy will form. Okay? So ये mechanism है किस चीज का, एनर्जी फॉर्मेशन का, या आप कह सकते हैं कि रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म है, ठीक है. अब इसके बाद में हम टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन पढ़ेंगे,
कि कितने टाइप्स के रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन बेसिकली ऑफ टू टाइप्स इन प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस बट इन एनोरोबिक रेस्पिरेशन देयर आर ऑल्सो टू टाइप्स ये फर्स्ट है ये सेकंड है अब एक एक हम समझते हैं कि कैसे हैं व्हेन एरोबिक रेस्पिरेशन आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस टाइप ऑफ रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन तो देखिए यहां पे क्या है ग्लूकोज है ये ग्लूकोज हो गया ठीक है ग्लूकोज यहां पे देखिए अब इस प्रोसेस से साथ में लेके चलिए ग्लूकोज का जब ब्रेकडाउन होगा मींस ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस कहां पे हो रहा है साइटोप्लाज्म में ग्लूकोज बाय द प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस अकर्स इन साइटोप्लाज्म विल कन्वर्ट इनटू पाइरुवेट पाइरुवेट की टू मॉलिक्यूल प्रोड्यूस हो रहे हैं ये याद रखिएगा ओके ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके मींस कहां पे होगा माइटोकॉन्ड्रिया कौन सा प्रोसेस होगा क्रेब्स साइकिल ओके मींस कि व्हेन ग्लूकोज इज ब्रेक डाउन देन पाइरुवेट विल फॉर्म एंड दिस पाइरुवेट विल एंटर इनटू माइटोकॉन्ड्रिया एंड बाय द प्रोसेस ऑफ क्रेब्स साइकिल ऑक्सीजन सॉरी CO2 और वाटर एंड एटीपी विल फॉर्म यहां पे कितने एटीपी फॉर्म होंगे ये मैं आपको अभी नहीं बता रहा हूं ये आपके लिए क्वेश्चन है कि जितने भी एटीपी मॉलिक्यूल फॉर्म हो रहे हैं कितने फॉर्म हो रहे हैं ये आपको कमेंट में जरूर बताना है ओके देन एनोरोबिक रेस्पिरेशन मींस इन द अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन यहां पे ऑक्सीजन प्रेजेंस है जबकि यहां ऑक्सीजन नहीं है तो देखिए फिर से ग्लूकोज ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस होगा कहां पे होगा साइटोप्लाज्म में होगा क्या फॉर्मेशन होगा पाइरुवेट अब देखिए यहां ऑक्सीजन के प्रेजेंस में था यहां ऑक्सीजन के अब्सेंस में है ठीक कहां पे होगा ये साइटोप्लाज्म में होगा माइटोकॉन्ड्रिया में एंट्री नहीं करे और यहां बनेगा क्या इथाइल अल्कोहल और इथेनॉल इसको इथेनॉल भी कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड एटीपी यहां भी एटीपी बट यहां कितने एटीपी प्रोड्यूस हो रहे हैं यहां दोनों में डिफरेंस है ये याद रखिएगा ओके नाउ द लास्ट इज एनोरोबिक रेस्पिरेशन मींस की लैक ऑफ ऑक्सीजन टू टाइप्स है एक ऑक्सीजन एकदम अब्सेंस है और एक में लैक मतलब कमी हो रही है तो ग्लूकोज फिर से ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस साइटोप्लाज्म पाइरुवेट फॉर्म होगा और यहां पे क्या फॉर्म होता है लैक्टिक एसिड विल फॉर्म एंड ऑल्सो एटीपी एनर्जी विल रिलीज बट हाउ मेनी एटीपी रिलीज You have to tell. So these are the major difference, or you can say these are the types of respiration, aerobic and anaerobic. But aerobic respiration occurs in the presence of oxygen, whereas anaerobic occurs in the absence and lack of oxygen. So there are three types of respiration, जिसमें कि आपको बताया गया है कि देखिए अब इसमें common क्या है एक बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको यहां बता रहा हूं जिसको आप देख सकते हैं कि कॉमन क्या चीज हो रहा है कि ग्लूकोज सब में देखिए ग्लूकोज तीनों में अब उसके बाद ग्लूकोज किससे कन्वर्ट हुआ है पाइरुवेट ओके अब यहां से चेंजेस है थोड़ा ओके यहां से चेंजेस क्या है एक आपका है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन एक है अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन और एक है लैक ऑफ ऑक्सीजन ओके प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन कहां पे हो रहा है ये माइटोकॉन्ड्रिया अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन ये कहां हो रहा है साइटोप्लाज्म लैक ऑफ ऑक्सीजन कहां पे हो रहा है मसल्स ऑफ सेल और यह साइटोप्लाज्म ना करके यहां पे आप ईस्ट लिख सकते हैं क्योंकि ईस्ट में एनोरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है ठीक अब उसके बाद में यहां क्या फॉर्मेशन होगा CO2 प्लस H2O प्लस ATP अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में क्या फॉर्म हो रहा है C2H5OH प्लस CO2 प्लस एटीपी ओके यहां पे क्या फॉर्म हो रहा है लैक्टिक एसिड C3H6O3 प्लस एटीपी ओके तो ये है ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज और यू कैन से वेरियस पाथवे ऑफ ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज ये आपके एनसीईआरटी में भी बना है एंड दिस डायग्राम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड एग्जामिनेशन
क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन में जब पूछता है तो इसी तरह से पूछता है, और यहां पे वो इसको मिस कर देगा, इसको मिस कर सकता है, ये भी मिस कर सकता है, ए बी सी फॉर्म में पूछ सकता है। ओके, तो ये दोनों चीज सेम है, बट ये आपके अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी है और ये अकॉर्डिंग टू सम रेफरेंस बुक्स ऑल्सो। सो आई थिंक इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। और इस वीडियो में मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया है, हाउ मेनी एटीपी एनर्जी विल फॉर्म इन एरोबिक रेस्पिरेशन, इन एनरोबिक रेस्पिरेशन, इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन और एंड इन लैक ऑफ ऑक्सीजन। सो इन दिस वीडियो दिस इज ऑल अबाउट मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन एंड टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन। इन फर्दर वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द रेस्पिरेशन इन एनिमल्स, प्लांट्स एंड ह्यूमन बींग। सो थैंक यू टू ऑल ऑफ यू फॉर वॉचिंग अस ऑन एआरएस ट्यूटोरियल।